वीडियो में स्टार्ट करेगा। मज़ा आ रहा है कि बहुत ही ज़बरदस्त। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या हाल है? आप सबके ठीक ठाक हो, खैरियत से हो? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, एक न्यू व्लॉग के साथ आप लोगों की खिदमत में एक दफ़ा फिर से हाज़िर हुआ हूँ। आज के इस व्लॉग में हम सफ़र करेंगे पटीका से दनी आबशार तक। बहुत ही खूबसूरत नज़ारों के साथ आबशार के बहुत ही शानदार नज़ारे हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं, तो साथ रहिए, वीडियो को मिस नहीं कीजिए। और इंतहाई दिलकश और दिलचस्प वीडियो होने वाली है। तो नाजरीन, चलते हैं आगे, सफ़र हमारा शुरू है, बहुत ही दिलकश और शानदार नज़ारों वाला। साथ रहे, वीडियो को आखिर तक देखें। कमेंट सेक्शन में अपने राय का इजहार भी ज़रूर करें। वीडियो को लाइक कर दें। जो मेरे चैनल पे न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे कर दें, ताकि मज़ीद इस तरह की वीडियोस बर वक्त आप लोगों को मिलती रहे। तो चलते हैं बग़ैर किसी इंतज़ार के वीडियो की तरफ। एंजॉय कीजिएगा, साथ रहिए। और म्यूज़िक का तड़का हमने लगाया है, सुनते रहिए और सफ़र हमारा जारी है। चलते हैं आगे। दनी आबशार के पास है और यहाँ से हम ये खूबसूरत नज़ारे आप लोगों को कराएंगे। आई होप कि आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। और ये देखें, कुछ छुट्टियाँ नज़ारे, और यहाँ पर काफ़ी लोग हैं। कम से नारायण है तो खबर माशाल्लाह ज़बरदस्त।
यूट्यूब चैनल का खबर को बताया वो सरा लूँ। नाज़रीन चलते हैं आगे आबशार के पास और बहुत ही खूबसूरत जगह है और एक आबशार है। तो चलते हैं आप लोगों को आबशार दिखाते हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी और बहुत ही खूबसूरत जगह है माशाल्लाह। आगे चल के देखेंगे और बहुत अच्छी आबशार है और इंतहाई दिलकश और खूबसूरत नज़ारे। इस वक्त हम आबशार के बिल्कुल करीब आए हुए हैं। तो वो ऊपर से देखो कितने ऊंचाई से ये गिर रहा है और बहुत ही बेहतरीन किस्म का आबशार है और माशाल्लाह जी क्या बात है जी, क्या बात है। इस्ताकत भाई भी बना रहा है, लगा है जी व्लॉगिंग पे और ये मैं हूँ जी आप लोगों का कमज़ोर सा भाई। और माशाल्लाह जी बहुत ही खूबसूरत नज़ारे, काफ़ी ऊंचाई से ये आबशार पानी आके गिर रहा है और ये देखिए जी नज़ारे नीचे। वाह जी वाह, मज़ा आ गया, मज़ा, बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही खूबसूरत जी। यहाँ पर हमारे पास और भी भाई आए हैं, पेशावर से भाई है, क्या नाम है सर आपका? मेरा नाम यासिर है। यासिर भाई यहाँ आए हुए हैं, इनके साथ इनके काफ़ी दोस्त वगैरह अहबाब आए हैं और काफ़ी सारे लोग आए हैं आबशार के देखने के लिए। तो क्या फील कर रहे हो सर यहाँ पे? पहले करने वाली बात थी जो बिल्कुल साफ था, हुआ था, लेकिन ये है नहीं काफ़ी ऊँचे से, लेकिन अभी तो मेंटेन नहीं किया हुआ है ना। नहीं ये 10 दिन पहले। अच्छा जी, तो जो हमारे चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब कर दीजिएगा। 10 दिन के बाद 3 दिन बारिश हुई है, बारिश की वजह से बेस्ट ऑफ लक आपके इसके लिए। ये बहुत शानदार आबशार है और काफ़ी दोस्त यहाँ पे लोग आए हुए हैं दूर से और माशाल्लाह बहुत ही एंजॉयमेंट वाला माहौल है और काफ़ी दूर से ये आबशार काफ़ी ऊंचाई से गिर रहा है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर वीडियो में स्टार्ट करें। मज़ा आ रहा है जी, बहुत ही ज़बरदस्त माशाल्लाह जी, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत शानदार। और आज चूँकि बारिश का मौसम था, थोड़ा बारिश वाला माहौल बना हुआ है, तो इतनी रश यहाँ पे नहीं है। फिर भी कुछ लोग आए हुए हैं, कुछ फैमिलीज़ और कुछ लोग भी है और काफ़ी मज़ा आया। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और बहुत शुक्रिया। मिलते हैं किसी और व्लॉग में। तो ये नीचे रेस्टोरेंट वगैरह बने हुए यहाँ पे खाने के लिए और इस आबशार के लिए लोग घूमने फिरने के लिए आते हैं। तो नीचे होटल वगैरह है, खाने पीने के एशिया है, दस्तयाब है। और यहाँ पर आइसक्रीम वाले भी कुछ मलाई शलाई आइसक्रीम वगैरह भी कुछ भाइयों ने लाई हुई है। और यहाँ पे यह है कि होटल वगैरह मौजूद है और बहुत ही बेहतरीन जगह है। तो लाजमी आइए, इन इलाक़ों को विज़िट कीजिएगा और बहुत अच्छा जगह था, काफ़ी मज़ा आया। और इस्ताकत भाई भी आ रहे हैं पोले पोले। तो
वो अपना बना रहे हैं व्लॉग। तो काफ़ी इन्जॉय किया अस्ताकत भाई, थैंक यू, मैं आपका बहुत मशहूर हूँ कि आप ही के आपके बदौलत ये मुमकिन हुआ, आपने सब कुछ वो करके यहाँ तक लाया, इसके लिए आपका स्पेशल थैंक यू। तो देखते हैं आगे कुछ और लगे भी जो कुछ आप, तो मैं तो इस वक्त अस्ताकत भाई का मेहमान हूँ, तो घुमा फिरा के ये आबशार भी मुझे काफ़ी मज़ा आया, यहाँ पे काफ़ी लोग भी आए हुए थे। तो चलते हैं आगे की तरफ, और आगे क्या है फिर देखते हैं, मज़ीद आगे बात होगी। वो भी जिस तरह मेरे पास नहीं है वही चीज़ है। आया जी आबशार, ये आबशार कहते हैं, और इसी के साथ रेस्टोरेंट भी है मेरे ख्याल में आगे, और आगे तो जाते हैं, आगे तो देखते हैं, तो मज़ीद चलते हैं आगे की तरफ। तो आगे फिर जो भी नज़ारे होंगे आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। यहाँ पर एक ट्रक शॉप भी है और कैफ़े भी है और खाने पीने की सहूलियत है। तो यहाँ से आगे चलते हैं, मज़ीद सफ़र करते हैं, और फिर मज़ीद आगे आप लोगों को बता देंगे।